नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल नॉलेज वर्ल्ड में आप सबका स्वागत है। चलिए दोस्तों, कुछ अमेजिंग फैक्ट्स के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा पेड़ है जिसको उखाड़ने से इंसानों की तरह रोने की आवाज़ आती है? जी हाँ दोस्तों, मैंड्रेक एक ऐसा पौधा है जिसे उखाड़ने पर उसमें से इंसानों की तरह रोने की आवाज़ आती है। ऐसा कहा जाता है कि जिसने भी इस आवाज़ को सुन लिया उसकी मृत्यु हो सकती है। सदियों से मैंड्रेक का पौधा मिथकों और जादुओं से जुड़ा हुआ है। क्या आप जानते हैं कौन सी ऐसी हरी सब्जी है जिसमें मांस से 50 गुना ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, आयुर्वेद में कंटोला को पूर्ण पौष्टिक सब्जी के रूप में माना जाता है। कंटोला में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स, फाइटोकेमिकल्स आदि पाया जाता है, जो मांस से 50 गुना ज़्यादा प्रोटीन होता है। ये एंटी एलर्जिक, किडनी स्टोन से निजात, आँखों की रोशनी बढ़ाने, ब्लड प्रेशर, कैंसर और वजन कंट्रोल करता है। काले सेब की खेती कहाँ की जाती है? जी हाँ दोस्तों, तिब्बत के कुछ हिस्सों में काले सेब की खेती होती है। यह सेब देखने में अद्भुत होता है। इसे यहाँ हुआ नीव के नाम से जाना जाता है। गहरे बैंगनी रंग के इस सेब को ब्लैक डायमंड एप्पल भी कहा जाता है। इस एक सेब की कीमत करीब 500 रुपये तक होती है। इस शहर को मुर्दों के शहर के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, रूस के उत्तरी ओसेटिया में दरगाब्स गांव के किनारे प्राचीन कब्रिस्तान है। इसे सिटी ऑफ द डेड यानी मुर्दों के शहर के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि यहाँ जाने वाला वापस लौटकर कभी नहीं आता है। रानी दुर्गावती ने मुगल सेना को युद्ध में कितनी बार हराया था? जी हाँ दोस्तों, गोंडवाना राज्य की रानी दुर्गावती ने मुगल सेना को युद्ध में 3 बार हराया था। 24 जून 1524 को लड़ाई में घायल होने के बाद रानी दुर्गावती दुश्मनों के सामने झुकने के बजाय अपने ही तलवार अपने सीने में मार ली और अपनी जान ले ली।